अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ चिकन लॉलीपॉप की रेसिपी शेयर करूंगी। इसे बनाने के लिए मैंने 1 किलो चिकन लिया। उसको अच्छे से वॉश करेंगे और उसको छन्नी में रख के उसका एक्स्ट्रा पानी सारा निकाल देंगे। चिकन लॉलीपॉप बनाने के लिए हम विंग्स के पीस लेंगे और इसको लॉलीपॉप की शेप देंगे। लॉलीपॉप बनाने के लिए हम सबसे पहले मैरिनेट करेंगे, जिसके लिए मैं सारी लॉलीपॉप को एक बर्तन में ट्रांसफ़र करूँगी और उसमें 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। 1 चम्मच नमक डालेंगे या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। 2 चम्मच सोया सॉस डालेंगे और 2 अंडे डालेंगे। और 10-12 हरी मिर्ची पीस के दरदरा वो डालेंगे। आधा चम्मच हम फूड कलर डालेंगे और हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर हम 2 चम्मच विनेगर डालेंगे, वाइट सिरका, और मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर हम 2 चम्मच रेड चिल्ली सॉस डालेंगे और 1 चम्मच लॉलीपॉप मसाला डालेंगे। अगर आपके पास लॉलीपॉप मसाला नहीं है तो आप तंदूरी मसाला भी डाल सकते हैं, चिकन तंदूरी मसाला भी डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स करके 1 से 2 घंटे के लिए मैरिनेट के लिए रख देंगे। अब 1 से 2 घंटे हो गए हैं मैरिनेट किए हुए चिकन को। अब हम इसमें 4 से 5 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे और 7 से 8 चम्मच इसमें मैदा डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और जब तलना है तभी ये प्रोसेस करना है हमको, जब तलने जाएंगे तब। अब इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे और तेल को अच्छे से प्रॉपर हीट होने देंगे। तेल अच्छे से प्रॉपर हीट हो गया है और लॉलीपॉप को हम शेप देंगे और फिर इसको अच्छे से हम ऐसे तेल में पूरा गोश्त का हिस्सा नीचे होना चाहिए और हड्डी ऊपर। ऐसे तलेंगे। इसी तरीके से मैं अपनी सारी लॉलीपॉप तलूँगी। और 2 मिनट तक हमको साइड नहीं चेंज करनी है। अब इसको लो टू मीडियम पे करेंगे गैस को, ताकि गोश्त अच्छे से गल जाए। ये मेरी लॉलीपॉप अच्छी तल गई, मैं इसको निकाल रही हूँ और आगे अब मैं इसको सर्व करके दिखाऊंगी आपको। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।